वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं भाई आप लोग। यार मैं आपके लिए एक अच्छा सा कंटेंट लेके आ गया हूँ पहली बार भाई। छोटे बच्चों के लिए बहुत अच्छा कंटेंट है, छोटे बच्चे उससे भी खेलते हैं, वो तो आप सबको पता होगा। टॉयज भाई, अभी मैं जो हूँ हवाई स्पाइडरमैन बना हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने गोलियां भी चलाई है। और आज मैं दिखाने वाला हूँ टॉयज कलेक्शन। मेरा नहीं है क्योंकि मैं तो बड़ा हो गया, हम मेले से लेके आए हैं, थोड़े बहुत मेले से लेके आए हैं, बाकी हमारे पास पहले टॉयज कलेक्शन है हमारे पास। अभी हम आपको दिखाते हैं, मेरी बहनों की टॉयज कलेक्शन है। आज भाई आज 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 शू भाई देखो, सबसे पहले आपको यहाँ से शुरू करवाते हैं। आज भाई आज यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो है इससे हम यहाँ पे कोई चीज टांग सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कबाड़ वगैरह पड़ा हुआ है, यहाँ तीर है, यहाँ पे ऐसे लगाते हैं। उसके बाद आप यहाँ देखिए, ये तीर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको ऐसे लगाएंगे हम। ये देखो ये बैग है, और ये देखें भाई ये है काला भैया। यार इसके ऊपर हमने काली कमल दी थी। यहाँ पे आप देखिए ये है पोकेमोन, इसका नाम हमने ऐसे रखा है। और ये है गर्मियों के लिए अच्छा सा कूलर, यहाँ पे आप देख सकते हैं बटन वगैरह, बस इसके सील निकल गए हैं, बिल्कुल सही है। यहाँ से ये उठ भी जाता है, चेक करें। ओ भाई तुम कहाँ जा रहे हो भाई, ये भाग रहे पहले ही भाई। यहाँ पे गुड़ियों का बेड है, यहाँ पे हम मेरी ये देखो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे हमारा पोपट, यहाँ पे पोपट है हमारा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखें भाई स्पाइडरमैन बैडवुड, आप देखें आगे आ जाए भाई। अब आपको मिलवाते हैं गुड़ियों से, हमने इसका नाम रखा है, ये है कतरीना कपूर, ये है करिश्मा कपूर, और ये तो पाकिस्तानी एक्टर है, क्या नाम, कोमल मीर। और ये है वो आयजा खान, दानिश तैमूर की वाइफ। ये है, ये तो कौन है भाई, चलो कोई भी है भाई। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिखाए, ये देखे खाना खुना पड़ा है, यहाँ पे चॉकलेट खाओ और खा जाओ। स्ट्रॉबेरी अगर आपने खानी है तो आ जाए, फ्री की मिल रही है, साथ में छल्ली है, भुट्टा है। यहाँ पे आ गए हम चिड़िया पार्क के साथ। ये चिड़िया पार्क अभी भाई आप देखें, यहाँ पे पड़ा झाया जो कंडों का होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। चिड़ियाघर में ये है, पता नहीं किसी की, पता नहीं क्या है इसको। और यहाँ पे दरख्त लगा हुआ है, और यहाँ पे भाई काट लगी भाई। यहाँ पे देखें भाई, ये है यहाँ की रानी, चिड़ियाघर की रानी डायनासोर, यहाँ पे इसके अंडे पड़े हैं। यहाँ पे गिर जा, चलो भाई तुम तो जाओ। यहाँ पे आप भाई आप देखें भाई, ये इसका नाम नहीं आता लेकिन ये एक हीरो है, ये एक्टर है। और ये रहा हमारा फेवरेट बैटमैन भाई, आप देख सकते हैं बैटमैन की हालत देख सकते हैं कितनी अच्छी भाई, इसके हाथ उड़ जाते हैं। यहाँ पे आप देखें इसकी लाइट भी बलती है, अभी इसकी लाइट तक ये देखे बलने लग पड़ी है। उसके बाद हमारे पास है सुपरमैन भाई, ये हमारे पास सुपरमैन है, इसके भी हाथ ऊपर हो जाते हैं पीछे से, इसकी भी लाइट बलती है लेकिन इसकी इतनी नहीं बलती। यहाँ पे आ जाए भाई, इधर देखे, ये है भाई लीमू, देखो यहाँ पे देखे भाई भाई आ गया हल्क भैया, बहुत हल्का है हल्क। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन तीनों ने मिलकर ना इसकी बात तोड़ दी है भाई, ये रो रहा था वहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये एक ही ऐसे मारे हड्डी टूट जाएगी, इसके सारे पाँव हिलते हैं, पेट फूट हिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखें इन सबका बॉडीगार्ड सबसे बड़ा मोटा भाई, यहाँ पे आप देखें गन इसने अपने साथ रखी हुई है, यहाँ पे देखें ये इसकी गन है, और यहाँ पे उठाते हैं छू कर। भाई अभी हम इसकी लुक आपको दिखा देते हैं, ये है यहाँ पे हम बांध सकते हैं स्पाइडरमैन की वही चीज़, इसके अंदर ये होती है गोलमेट वाली गोलियाँ। ये मेरे पास 5-6 थी, गुम होगी, अभी मेरे पास 2 है। इसको हम यहाँ पे डालते हैं, और डल जा, यहाँ पे डालते हैं, कैमरा नीचे कर लो, यहाँ पे देखे डाल के, और ये डाल दिया घोड़ा गोली पे, चेक कर सकते हैं। हाँ जी तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, आपने देखा कल मैं बच्चों को लेकर गया था मेले पे जो है बच्चों ने बहुत ज़्यादा चीज़ें ली हैं।
बहुत खर्चा कराया है। आप देख सकते हैं इन्होंने टॉयज़ बहुत ज़्यादा लिए हैं, तो अच्छे अच्छे लिए हैं। तो अभी आपने देखे हैं कैसे आए हैं। तो अभी मैंने आपको दिखा दिया अपना टॉयज कलेक्शन, मेरा नहीं मेरी बहनों का है। बाकी इस व्लॉग को करते हैं पसंद आई। अब आपको वीडियो पसंद आई, अगर पसंद आई तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके बाय।